हमारे चलते फिरते महल में आप सभी का स्वागत है। हर्षिल वैली के शांत भरे मौसम में हम अपना ब्रंच रेडी कर रहे हैं, जिसमें पापा भी मम्मी की हेल्प करवा रही है। और आज ब्रंच में सबसे अलग हटके आइटम बनाया जा रहा है, जो कि है चटपटी छोले की चाट और गर्मा गर्म पराठे। यहाँ आके हर चीज का स्वाद दुगना हो जाता है, क्योंकि जब आपके सामने बर्फीली चोटियां हो, चारों तरफ हरियाली हो और आप अपने चलते फिरते छोटे से महल में हो, तो हर दिन एक नई जगह ले लेता है। ये है सादगी का असली जीवन, घर का खाना अपने लोगों के साथ, वो भी माँ प्रकृति के बीच में। चारधाम यात्रा का हर दिन एक नई कहानी है और ये कारवां बना है उन कहानियों को जीने के लिए। दोस्तों, भूख भी लग रही है और लंच भी रेडी हो गया है। चलिए अब शांति से इसका आनंद लेते हैं और मिलते हैं आपसे फिर से एक और कहानी के साथ।